दोस्तों ये है बजाज की नई N25 जिसको मैंने कुछ दिन पहले खरीदा है और फर्स्ट डे से ही इसमें राइड करते समय टिक टिक की आवाज़ आ रही थी। मैंने शोरूम वालों को फ़ोन किया तो उन्होंने बोला कि फर्स्ट सर्विसिंग में ये सही हो जाएगा। फर्स्ट सर्विसिंग मैंने अभी करवाया है दोस्तों, उसके बाद भी ये प्रॉब्लम सही नहीं हुआ। अभी मैं दूसरे दिन यहाँ आया हूँ, इन्होंने गाड़ी को पूरा खोल रखा है और उसके बाद भी इनका कहना है कि 2 से 3 दिन इसको छोड़ना पड़ेगा, तभी इसका प्रॉब्लम समझ में आएगा हम लोगों को और उसके बाद ही मैं इसको ठीक कर पाऊंगा। दोस्तों अब मैं क्या बोलूं, मैं तो बहुत परेशान हूं। नई बाइक के साथ ऐसा होना ये तो कुछ समझ से बाहर है दोस्तों। और मैं बहुत अपसेट हूँ दोस्तों। अब देखते हैं आगे क्या होता है। अभी तो मैं यही निर्णय नहीं ले पा रहा हूँ कि इसको छोड़ूं या क्या करूं, मेरे को समझ में नहीं आ रहा है दोस्तों। देखते हैं आगे क्या होता है।